हेलो फ्रेंड्स, आज हम दवाइयों के बारे में दिखाएंगे आपको यूज कैसे करते हैं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर करना भाइयों, सब भाइयों को पता लगे। ये देखिए भाई, ये जुकाम की हैं जो छोटे बच्चे के 2 नंबर से शुरू होती हैं देना और बड़े को 5 नंबर, ठीक है। और ये छोटों को 1 नंबर लगा दे, जुकाम का है, और बड़े को 4-5 नंबर ईमेल रट के देख ले। प्लस इसको दर्द बुखार में काम लिया जाता है, इसे भी 4 नंबर लगा दे। और ये देखो आयरमेक्टिन एलोवा है जो 2 नंबर से 1 नंबर से 2 नंबर के तक लगता है, बस चमड़ी का है जो अच्छी चीज़ों के लिए, ठीक है। एंटीबायोटिक है भाई, ये एंटीबायोटिक है भाई, देखो ठीक है ना। इसे अच्छे पहचान ले, पाउडर वाला इंजेक्शन है। ये दर्द बुखार अकड़न चकड़न में सब में काम आता है, सिर्फ मतलब जुकाम खांसी बुखार। ये डेक्सोना है, 2 नंबर लगा है, ठीक है। डेक्सोना ये सूजन, अंदरूनी सूजन के लिए मांस में अंदर जो सूजन आ जाती है उसमें काम आता है, ठीक है। ये भी 3 नंबर या 4 नंबर लगाते हैं, ठीक। और भाइयों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी भाइयों को बताएं और हर प्रकार की दवाइयों के बारे में बताएंगे। बाकी वो जहर की दवाइयों के बारे में भी दिखाएंगे हम कल, और सूजन की दवाइयों के बारे में भी पूरा दिखाएंगे।